क्या आप जानते हो कि हवाई जहाज में एयरक्राफ्ट मार्शलिंग क्या होता है और इसका उपयोग किस लिए किया जाता है? चलो जानते हैं। कुछ लोग सोच रहे होंगे कि पायलट कैसे पहचानते हैं कि हवाई अड्डे पर विमान कहाँ पार्क करना है। तो मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, जो लोग विमान को सही स्थिति में निर्देशित करने के लिए जिम्मेदार होते हैं उन्हें मार्शलर कहा जाता है। वे मार्शलिंग सिग्नल लागू करके ऐसा करते हैं। इन इशारों की मदद से वे अपना काम बिना किसी गलती के कर सकते हैं। हवाई अड्डों पर मार्शलर पायलट को इंजन घुमाते रहने, गति धीमी करने और बंद करने का संकेत देता है। साथ ही विमान को उसके पार्किंग स्टैंड या रनवे तक ले जाता है। हवाई जहाज को पार्क करने के लिए रनवे पर खड़ा व्यक्ति अपने हाथ में एक लाइट सिग्नल के द्वारा हवाई जहाज को सिग्नल देता है।